નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ સ્વાગત છે આ પાઠના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નો અને તેમના જવાબો વિશે આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર માહિતી મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડિયો લાઇક કરો શેર કરો અને

बचे हुए पैसे किसी न किसी तरह खर्च हो जाते थे बीजो प्रश्न सादीराम राम पुरानी पत्रिकाए बेचने बेचते नहीं थे क्योंकि जवाब में से ऑप्शन का उनके रोते हुए बच्चे उनमें के उनमें के चित्रों को देखकर चुप हो जाते थे तीजो प्रश्न सदानंद के कहने पर सादीराम ने पत्रिकाओं के चित्रों का क्या किया तो जवाब में से ऑप्शन ब अल्बम बनवाया चौथो प्रश्न पंडि, पंडित पंडित सादीराम को अल्बम के कितने रुपये मिले एक हजार प्रश्न सदानंद का मन प्रसन्नता से नाच उठा क्योंकि जवाब ऑप्शन ड मारवाडी सेठ ने अल्बम खरीद लिया था त्यार नंबर बी निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर पहला प्रश्न पंडित सादीराम के बचाए हुए अस्सी रुपये किसमें खर्च हो गए जवाब पंडित शादी के बचाए हुए अस्सी रुपये लड़के की बीमारी में खर्च हो गए बीजो प्रश्न पंडित शादी पुरानी पुरानी ये क्यों नहीं बेच देते थे जवाब पंडित शादी के स्वर्गीय बड़े भाई के समय की पत्रिया पत्रिकाओं को देखकर रोते बच्चों के आंसू थम जाते थे इसीलिए पंडित शादी पुरानी पत्रिका नहीं बेचते थे तीजो प्रश्न सदानंद ने शादी को पुरानी पत्रिकाओं से क्या करने की सलाह दी जवाब लाला सदानंद ने को पुरानी पत्रिकाओं के पत्रिकाओं से अच्छी अच्छो तस्वीर अलग छोड़ लेने की सलाह दी चौथो प्रश्न लाला सदानंद की बीमारी के समय पंडित शादी किस तरह सेवा करते थे जवाब पंडित शादी लाला सदानंद के लिए दिन रात माला फेरते थे यही उनकी औषधि थी जिसे वे अपने आत्मा की पूरी शक्ति और मन से कर रहे थे पांचवा प्रश्न अल्बम सेठ ने मैंने मंगवा लिया है ऐसा सदानंद ने शादी क्यों कहा सादीराम ने सदानंद से सिधा ने अल्बम देख लिया था इसीलिए वह अल्बम छीन कर सदानंद ने शादी से कहा कि अल्बम सेठ से मैंने मंगवा लिया है ताकि उन्हें शंका न हो प्रश्न नंबर त्रन निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्यों में उत्तर लिखिए पहला प्रश्न पंडित कर्ज अदा करने के लिए क्या क्यों बेचें थे? पंडित ने कई साल पहले लाला सदानंद से कर्ज लिया था पर भले मानस लाला सदानंद कभी उनसे पैसों का तकादा नहीं करते थे पंडित शादी पेट काट काट कर पैसे बचाते फिर भी कोई न कोई काम निकल आता कि सारा पैसा उड़ जाता इस कारण सादीराम कर्ज अदा करने के लिए बेचैन थे। ત્યાર પછી બીજો પ્રશ્ન લાલા સદનંદે સાદીરામની સમસ્યા કા ક્યા હલ نکالا? તો આ પ્રશ્નનો જવાબ અહીં લખ્યો છે. ત્યાર પછી ત્રીજો પ્રશ્ન સાદીરામને અપના કર્જ કેસે ચૂકાયા? કર્જ કો લેકર પરેશાન સાદીરામ કો કર્જ સે મુક્ત કરને કે લિયે લાલા સદનંદને સાદીરામ કે ઘર પર પડી હુઈ घर पर पड़ी सुंदर तस्वीरों वाली पत्रिकाओं को से अच्छे-अच्छे तस्वीरें छाटने के लिए उन्हें कहा इन तस्वीरों को इन तस्वीरों का एल्बम बनाकर विज्ञापन देने पर कलकत्ते में मारवाड़ी सेठ ने पत्र एल्बम खरीद लिया उन पैसों से शादी ने अपना कर्ज चुका दिया त्यार पोथ प्रश्न पंडित शादी लाला सदानंद से यह क्यों न कह सके कि वे झूठ बोल रहे हैं દીરામ કાઋણ ઉતરને બજાય દુગુના કયો હો પંડિત સાદીરામ કર્જ મુક્તિ કે લી અલ્બમ બનવા કર લાલા સદાનંદને મારવાડી સેટ કો ભીખવા દીયા ઇન પૈસો સે પંડિત સાદીરામને लाला सदानंद का कर्ज उतार दिया जब पंडित शादी ने झाना के अल्बम मारवाडी सेट के बजाय लाला सदानंद ने खरीदा है तब वे समझ गए कि पहले का कर्ज तो अदा नहीं हुआ और इस एल्बम के लिए दिए गए पैसों के रूप में कर्ज बढ़कर दुगुना हो गया है त्यारछी प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित प्रश्नों के चार पांच वाक्यों में उत्तर लिखिए पहला प्रश्न है पंडित शादी के दिल में क्यों शांति नहीं थी आ प्रश्न का जवाब अभी આપ્યો છે ત્યાર પછી બીજો પ્રશ્ન પંડિત સાદીરામ ખુશી સે ક્યો ઝુમને લગા જવાબ લાલા સદાનંદને પંડિત સાદીરામ સે આલ્બમ બનાને કે લિયે પત્રિકાઓ સે અચ્છે તસવીરો છટને કે લિયે કહા તો ઉને વિશ્વાસ નહીં હુવા કે ઉનકા ય પ્રયત્ન સફળ હોગા લેકિન જબ સોદો સો દોસો બઢિયા ચિત્રા જમા હો ગયે તો ઉને દેખકર વે ઉછલ પડે वे चित्रों की और इस तरह देखते जैसे हर चित्र दस दस का नोट हो अद्यपि आशा अभी दूर थी पर लाला सदानंद की दी हुई आशा पर अब उन्हें पूरा विश्वास हो गया इसीलिए पंडित सादी भविष्य की कल्पना करते हुए खुशी से झूमने लगे त्यार त्रीजो प्रश्न लाला सदानंद ने सादी से रुपये लेने से मना क्यों किया मना क्यों दिया लाला सदानंद ने शादी से रुपये लेने से मना कर दिया क्योंकि उनका दिल बहुत साफ था और वह बिल्कुल भी नहीं चाहते थे कि पंडित शादी को कोई परेशानी हो प्रश्न नंबर चार लाला सदानंद के चरित्र पर अपने विचार स्पष्ट कीजिए लाला सदानंद एक सज्जन भले मानस संवेदनशील और दूसरों की मदद करने वाला व्यक्ति है उन्होंने कई वर्ष पहले अपने पुरोहित पंडित शादी को कर्ज दिया था लेकिन इतने दिनों बाद भी उन्होंने शादी से पैसों का भी कभी तकादा नहीं किया बल्कि उनकी व्यवस्था को देखते हुए वे चाहते थे कि वे रुपये न लौटाए तो अच्छा हो दूसरों की मदद करने में भी वे पीछे नहीं रहते पंडित शादी की सहायता करने के उद्देश्य से ही उन्होंने उनसे पत्रिकाओं से अच्छे चित्र छाट कर जमा करने के लिए कहा उन्होंने चित्रों से स्वयं एल्बम बनाया विज्ञापन दिया और किसी सेठ के नाम से पत्र कर स्वयं अपने पास रख कर शादी राम को रुपये दिलाए यह सब उन्होंने इसीलिए किया ताकि शादी राम के आत्मसम्मान पर आंच न आए और उन्हें यह लगे कि रुपये उन्होंने अपनी चीज के मूल्य के रूप में मिले हैं दान में नहीं इतना ही नहीं अपने घर में पंडित शादी के हाथ में अल्बम देकर वे उनका विश्वास बनाए रखने के लिए सूट बोलते हैं कि अल्बम अब उन्होंने सेठ साहब से मंगवा लिया है त्यार पी प्रश्न नंबर पांच सूचना अनुसार लिखिए पर्यायवाची शब्द दीजिए हाथ तो तेनो सामानार्थी शब्द थे कर आंख नेत्र ऋण कर्ज अंधकार अंधियारा परमात्मा ईश्वर ત્યાર પછી બીજો પ્રશ્ન વિરોધી શબ્દ નંબર ત્રણ વાક્યો મેસે ભાવવાચક સંજ્ઞા ખોજ કર બતાવીએ પેલું વાક્ય છે તેમાં ભાવવાચક સંજ્ઞા ના વિવસ્થા ભલમનસી બીજા વાક્યમાં ભાવવાચક સંજ્ઞા આશા त्रीजा वक्य में भाववाचक संज्ञा दया सज्जनता चौथा वक्य में भाववाचक संज्ञा जूठ त्यार पछी प्रश्न नंबर चार मुहावरों के अर्थ देकर वाक्य प्रयोग कीजिए पहलू ठंडी आ भरना तो तेनो अर्थ से दुखी होना वाक्य लंबी बीमारी से परेशान मां ठंडी आ भरने लगी बीजू पेट काट कर बचाना तो तेनो अर्थ से थोड़े खर्च में काम चलाना वाक्य माने पेट काट कर हमें पटाया ત્રીજું છે ભાર ઉતરના અર્થ જીમેદારી છુટકારા પાના વાક્ય કર્જ ઉતરતે હી કે સે ભાર ઉતર ગયા વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં આપણે ધોરણ દસ વિષય છે હિન્દી તેમાં પાઠ વીસ તેમના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ આગળના પાઠના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ એકવીસની ની અંદર ત્યાં સુધી આવજો